माइक्रोवेव में खाने के साथ साथ आपकी प्लेट इतनी गर्म क्यों नहीं होती? आपका फूड काफ़ी गर्म हो सकता है लेकिन आपकी प्लेट एक डिफरेंट ही टेम्परेचर पर होती है। तो ऐसा क्यों होता है? माइक्रोवेव डायरेक्ट खाने को गर्म करने की बजाय एनर्जी की वेव्स भेजता है। ये वेव्स वाटर मॉलिक्यूल में मूवमेंट पैदा करती हैं जिसकी वजह से हीट प्रोड्यूस होती है। वाटर मॉलिक्यूल्स के बगैर इस हीट को पैदा नहीं किया जा सकता। क्योंकि आपकी प्लेट के अंदर वाटर मॉलिक्यूल्स नहीं होते, इस तरह से आपकी प्लेट इतनी गर्म नहीं होती जितना आपका खाना गर्म होता है।